जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या ठीक है, खैरियत है नाज़रीन। आज सीन तो कोई ख़ास नहीं था, लेकिन बहुत देर से तकरीबन 2 घंटों से मुसलसल आंधी चल रही है। तो अभी जामुन के पौधे के नीचे सोने को चाह रहा था, लेकिन खौफ आ रहा था कि ऊपर से टैंक टूट के ऊपर ना गिर जाए, इसलिए उठ पड़ा और उठ के वीडियो बना के तो आपको पेश करने लगा हूँ। देखें ज़रा तूफ़ान का मंजर कैसा है, क्योंकि तकरीबन 1.5-2 घंटों से इसी तरह चल रहा है। ये तेज़ हवा है ना कि ऐसे दरख्तों का नुकसान फल का बहुत हो रहा है। देखिए आप सारे तरफ हो रहा तो बहुत ज़्यादा तेज़ हवा। इसको तूफान तो नहीं कहते, लेकिन तेज़ हवा तो कह सकते हैं। बहुत तेज़ हवा है, देखिए तेज़ हवा है। यहाँ तो देखें कुर्सियाँ में उड़ती जा रही हैं, ये देखिए ये कुर्सियाँ में उड़ती जा रही हैं, उड़ती जा रही हैं। एक वो उड़ के गई हुई है कुर्सी। तो यहाँ पर बहुत तेज़ तूफानी हवा है, जो कि दरख्तों का फलदार पौधों का बहुत नुकसान कर रही है। ये देखिए अनार का पौधा है, देखिए इसका फल क्या कर रहा है। यानी ये इस तरह जब इस तरह आपकी शादी होती है किसी भी पौधे की, तो क्या फल ऊपर टिक पाएगा? बहुत ज़्यादा फल जो गिर जाता है, बहुत ज़्यादा। तो ये सारे दरख्त, ये फसलें, बहुत ज़्यादा तेज़ हवा है, बहुत ज़्यादा तूफानी हवा है। ऐसे दरख्तों के पत्ते गिर रहे हैं, दरख्त झूम रहे हैं और हर तरफ दरख्तों का हवा का शोर है। तो इस तरह नाज़रीन मैंने सोचा कि मैं लेटा हुआ तो क्यों ना मैं नाज़रीन के लिए भी एक वीडियो बना दूँ जो इस मंज़र को देख सकें। कि शहरों में ये सीन नज़र नहीं आता, लेकिन देहातों में मुसलसल इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। कभी बारिश आती है तो कभी तूफ़ान होता है, कभी हवा आती है। तो ये बहुत तेज़ हवा है। ये देखें फसलें कैसे झूम रही हैं और इस तूफ़ान से नुकसान इतना ज़्यादा हो रहा है कि आम क्या कर रहे हैं। इस तरह जब तूफ़ान आएगा तो ये आम तो टूटेंगे ना, और देखें क्या हाल हो रहा है इनका बेचारों। ये देखें बस तेज़ हवा इस तरह तेज़ तूफान चल रहा है, मुसलसल 1.5-2 घंटे से चल रहा है। इससे बहुत ज़्यादा नुकसान है फसल का। जब मुसलसल टहनियाँ टूटनी होती हैं, आम गिरने होते हैं, तो बहुत ज़्यादा नुकसान कर रही है फसल। ये दूर तक देखें तो कैसे सारे दरख्त जो हैं लहरा रहे हैं, कैसे दरख्त लहरा रहे हैं। मतलब जो बारी फसल है, जो बारी फल करते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। फल बहुत ज़्यादा गिर जाता है। अल्लाह हमें ऐसे तूफ़ानी हवाओं से बचाए, हमारी फसल को महफूज रखे। नाज़रीन अब ये हालात मुसलसल इस तरह चलता रहेगा।
भैंसें खाएंगी। अच्छा ये रख दिया। लो जी भाईजान कहते हैं ये घास देख लें जी, ये देखें ये कटी हुई घास, तो ये चारे का काम करती है। तो ये भाई साहब बड़े मेहरबान हैं, ये भैंसों के लिए लेके जा रहे हैं। तो ये हमारे पट्टी साहब है, इनको आज गुस्सा चढ़ गया था कि लान हमने खुद साफ़ करना है। पहले मशीन आती है कटवाई वाली, आज ये कहते थे हमने खुद करना है जी। तो माशाल्लाह ये छोटी मशीन के ज़रिए कर रहे हैं। साथ ही ऊपर देखें यहाँ हम लड़के हुए नज़र आ रहे हैं। आप पट्टी सर आमों के नीचे जो वाला सर को लगते हैं आपके, ये हमारा छोटा सा पट्टी है, तो देखिए आम इसके सर को टच हो रहे हैं। माशाल्लाह क्या बात है। तो ये है जी खूबसूरत नज़ारा। तो अभी भट्टी साहब जो है सफाई कर रहे हैं लान की। चलो भट्टी मशीन चलाओ ज़रा, कैसे चलाते हो देखना जी हमारे भट्टी साहब मशीन कैसे चलाते हैं। माशाल्लाह ऐसे बड़ी जल्दी घास काटी जाती है इससे। ये ग्रास में कैसे गर्द उड़ती है जी। और मशीन कितनी सफाई से ये कटाई करती है, देखिए जहाँ जहाँ से घास करती जाती है। बड़ा खूबसूरत नज़ारा है जी घास की कटाई का भी। तो इस तरह इन बच्चों ने अब देखें घास आधा तकरीबन लान काट दिया, तो आधा रहता है, ये इंशाल्लाह कल काट लेंगे। नाज़रीन ये खूबसूरत पौधा है, इसको कहते हैं करौंटा। तो इसके ऊपर देखें कितना खूबसूरत फल लगा हुआ है, ये देखें। तो इसकी रंगत बड़ी खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। और इसका इस्तेमाल क्या होता है भला, इसका जायका बहुत तुर्श है। इसको अचार में इस्तेमाल करते हैं, अचार इसका बनता है जी। और उसके बाद जो चावल बनते हैं ना जर्दे वाले, उस जर्दे में भी इसका डालते हैं जी कुछ दाने, जब इसका मुरब्बा बना लेते हैं ना। तो ये बड़ा खूबसूरत पौधा है, इसकी खूबसूरती के लिए हमने लॉन में लगाया हुआ था, लेकिन बाद में पता चला जी इसका तो अचार भी बनता है, इसका तो मुरब्बा भी बनता है। तो देखिए कितना खूबसूरत, यानी सब्ज़ पत्ते और पिंक कलर का फ्रूट, ये है करौंटा। इसके पीछे आपको पौधा नज़र आ रहा है खुबानी का। तो इस तरह लॉन में बड़े खूबसूरत पौधे लगे हुए हैं माशाल्लाह। या भाई थक गए तो अब बैठ गए। तो जी नाज़रीन आज आप देखें कैसा डस्टी वेदर है, विंडी और डस्टी दोनों सूरत हाल। आँखों में मिट्टी पड़ रही है, सर में भी, दाढ़ी में भी, कपड़ों में भी, तो हर तरफ मिट्टी ही मिट्टी है। तो नाज़रीन इस तरह की तेज़ हवा जब चलती है तो नुकसान तो बहुत होता है ना। देखिए आम आज बहुत ज़्यादा जड़ गए हैं, मकई की बहुत ज़्यादा फसल जो है वो एक साइड से लेट गई है जो जिसमें पानी था। तो इस तरह आज हमने दो काम किए, हमने ज्वार भी काश्त कर ली है साथ आपने देखा, और साथ ही हमने घास को भी तो आज काटना था जो हमने काट लिया। तो नाज़रीन हालात बहुत नासाजगार थे आज, लेकिन फिर भी हमने काम किया। तो इजाज़त दें अपने होस्ट को, अल्लाह हाफिज़।